आप लोगों ने बहुत बार देखा होगा कि F-35 में उसके पीछे अच्छा थ्रस्ट लगा होता है। क्या करता है कि वर्टिकल लैंडिंग करा देता है, वर्टिकल टेकअप भी करा देता है। ये कैसे होता है? देखो इसमें लगा होता है, क्या लगा कॉकपिट होता है जहाँ पायलट बैठता है, उसके पीछे जस्ट बहुत बड़ा पंखा लगा होता है। इसमें जो ड्राइव शाफ्ट होता है उसमें एक गियर लगा होता है। पायलट चालू कर देता है जब टेकअप और लैंडिंग कराना होता है तब। इसका वर्टिकल लैंडिंग कराना होता है तो इसका थ्रस्ट नोजल और 90 डिग्री के नीचे और घूम जाता है। साथ ही में इसके जो पंखा होता है इसमें भी एक छोटे-छोटे नोजल लगे होते हैं जो 900 किलोग्राम का थ्रस्ट पैदा करता है ताकि इसका बैलेंस बना रहे।